نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم حضرات محترم اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے قصص القرآن قصص انبیاء احکام قرآن ایک خوبصورت تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری و ساری ہے اور ہمارا ٹاپک جو جاری ہے وہ ہے بایوگرافی آف حضرت سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام لائف ہسٹری آف حضرت سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام سیرت آف سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام مقام مرتبہ اور عظمت آف سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام اس حوالے سے میں نے آپ کا ابتدائی تعارف آپ کی خدمت میں پیش کر دیا اور جس میں آپ کو علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام کو روئے زمین کی حکومت عطا فرمائی، روئے زمین کی، مشرق مغرب شمال اور جنوب۔ سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی اور وہ دعا قرآن کریم فرقان مجید کی سورہ صاد کی آیت نمبر 35 کے اندر اللہ نے قرآن میں بھی نازل کی۔ سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اور دعا یہ کی کہ رب اغفر لی، اے رب میری مغفرت فرما، وحب لی ملکن لا ينبغي لأحد من بعدي، اے اللہ میری مغفرت فرما اور مجھے ایسا ملک عطا فرما، ایسے ملک کا کنٹرول اور بادشاہت عطا فرما کہ لا ينبغي لأحد من بعدي، میرے بعد قیامت تک کسی کے پاس اتنی بڑی مملکت نہ ہو، میں اس میں یکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی اس دعا کو قبول کیا، کو مشرق مغرب شمال جنوب روئے زمین کی بادشاہت عطا فرمائی، روئے زمین کے خزانوں کا اللہ نے آپ کو مالک بنایا، کائنات کے اوپر۔ ہمارے ہاں تو یہ رواج ہے کہ کوئی بندہ کسی ملک کا حکمران بن جائے، وہ اس ملک کے لوگوں کا ہی حکمران ہوتا ہے، لیکن سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر رہنے والی ہر مخلوق کی طرف حاکم بنا کے بھیجا۔ آپ جب سمندر کی طرف رخ کرتے، روایات کے اندر آتا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں سمندری جو مچھلیاں تھیں وہ پانی سے ایسے منہ باہر نکال کر سلیمان علیہ السلام کا استقبال کرتی تھی، سلیمان علیہ السلام کا استقبال کرتی تھی، صرف سمندر میں جاتے تھے۔ جنگل کا رخ کرتے، جس جنگل میں آپ جاتے اس جنگل کے اندر موجود جتنے پرندے، جتنے جانور، جتنے حشرات الارض، جتنے درندے، اس جنگل کی غاروں کے اندر جو موجود ہوتے ہیں، ان میں سے ہر ایک اس جنگل سے باہر نکل آتا تھا اور وہ سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا استقبال کرتا تھا
نہ صرف وہ ان کا استقبال کرتا تھا بلکہ سیدنا سلیمان علیہ السلام اس سے باتیں کیا کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ باتیں کیا کرتے تھے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کائنات کو اور کائنات کی ہر شے کو سیدنا سلیمان علیہ السلام کے لیے مسخر کر دیا. مسخر کرنے کا معنی یہ ہے کہ کائنات کی ہر شے کو اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا. کیا کر دیا تھا؟ تابع کر دیا. اس کی میں آج چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کروں گا, جسے آپ سنیں گے تو آپ کا ایمان تازہ ہوگا اور رشک آئے گا کہ خداوند قدوس جب کسی کو عطا کرتا ہے تو پھر کس طرح عطا کرتا ہے. سب کچھ سننے کے بعد پھر میں آخر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ اتنی پوری روئے زمین کی بادشاہت ہونے کے باوجود سیدنا سلیمان علیہ السلام کی ذات کے اندر یہ ذرہ بھر بھی تکبر نہیں تھا. خدا ان کی عاجزی کی مثالیں دیتا ہے. نبی پاک نے ان کی عاجزی کو بیان کیا اور وہ جتنا خدا کا شکر ادا کرتے تھے اللہ اتنے انعامات میں اضافہ کرتے تھے. سب سے پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی تھی وہ یہ تھی کہ خدا نے آپ کو بادشاہت کے ساتھ نبوت کا تاج سر پر پہنایا. نہ صرف یہ کہ وہ نبی تھے, وہ نبی ابن نبی تھے, ان کے والد بھی نبی تھے حضرت داؤد علیہ السلام, خود بھی نبی تھے, دادا بھی نبی تھے, پردادا بھی نبی تھے, اعلی حاضر قیاس کے اب یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے, اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے, ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے. گویا آپ کا تعلق خاندان ابراہیم علیہ السلام سے تھا. اس خاندان میں تو خدا نے نبوت نسل در نسل, وراثت در وراثت رکھی تھی. تو ایک تو وہ اس میں سے اللہ نے آپ کو حصہ عطا فرمایا. دوسرا, بادشاہت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو معجزات اور ایسا روئے زمین کا حاکم کہ اگر لوگ صرف آج کے جو دنیا بھر میں جتنے حکمران ہیں, آج کے دور کے حکمران, میں یہ کہتا ہوں کہ وہ صرف اگر آج کے دور کا حکمران اور کچھ نہ کرے, وہ صرف سیدنا سلیمان علیہ السلام کے نظام حکومت کو اگر سٹڈی کر لے تو وہ زمین پر انصاف قائم کر دے, وہ زمین پر انصاف قائم کر دے گا لیکن اگر کوئی بندہ اس کو سٹڈی کرے. اس کے علاوہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف پرندوں کی بولیاں عطا فرمائی تھی, اس کی میں مثال کل آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں کہ کون کون سے پرندے سے آپ کس کس طرح باتیں کرتے تھے, کس کس پرندے کی کیا ڈیوٹی تھی. نہ صرف پرندوں کی بلکہ روئے زمین پر موجود جتنے جانور تھے, جتنے ٹائپ کے جانور تھے, جتنی اقسام کے جانور تھے, چاہے وہ شیر ہو, چاہے وہ چیتا ہو, چاہے وہ سانپ ہو, چاہے وہ گیدڑ ہو, چاہے وہ بھیڑیا ہو, یا پالتو جانور ہوں جیسے گائے ہے, بھینس ہے, بکری ہے, اللہ حاضر قیاس کائنات میں جتنے خدا نے جانور پیدا کیے وہ جانور بھی آپ کے تابع تھے اور وہ جانوروں سے ان جانوروں سے بھی ان کی بولی میں باتیں کیا کرتے تھے. جانوروں سے بھی آپ کی کیا ہوتی تھی؟ گفتگو ہوتی تھی. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ہوا کو مسخر کیا. کیا کیا؟ ہوا کو مسخر کیا کہ یہ جتنی روئے زمین کا یہ نظام ہے, یہ جو ہوا ایک ایسا سسٹم ہے اللہ کی طرف سے قدرتی عطیہ ہے, اس کے ساتھ ہر انسان ہر زی روح کی جان اسے وابستہ ہے. آپ نے دیکھا نا جب کوئی انسان بے ہوش ہوتا ہے یا کسی کو کوئی اٹیک ہو جائے, چاہے وہ ہارٹ اٹیک ہو یا برین کا اٹیک ہو یا دماغ کا اٹیک ہو یا کسی بھی جسم کے کسی حصے کا اٹیک ہو, اور انسان جب بے ہوش ہو جائے تو اس کو جب ہاسپٹل لے جاتے ہیں تو سب سے پہلا کام جو ڈاکٹر کرتے ہیں بجائے اس کے قبل اس کے کہ اس کی بیماری کی تشخیص ہو, تشخیص سے پہلے جو سب سے پہلا کام ڈاکٹر کرتے ہیں وہ اس کو آکسیجن لگاتے ہیں تاکہ اس کا جو ہوا کا سسٹم ہے وہ اس کے دل کو ہوا دیتا رہے اور اس کے اندر جو ہے وہ
یہ آکسیجن یہ جو ہوا ہے اس کے ساتھ اللہ نے کائنات کی ہے, اس کے اندر خدا نے زندگی رکھی ہے. یہ جتنے آپ روئے زمین کے اوپر درخت دیکھتے ہیں اور ان میں بالخصوص وہ درخت جو پھلدار درخت ہیں, یا روئے زمین کے اوپر جتنے آپ پھولوں کے پودے دیکھتے ہیں جن کے اوپر جو خداوند قدوس کی پتہ نہیں کتنی ہزاروں اقسام کے پھول روئے زمین کے اوپر موجود ہیں اور ہر پھول کی اپنی خوشبو ہے. فرمایا ہر پھول کا کھلنا ہوا سے وابستہ ہے, ہر درخت کا ہرا رہنا ہوا سے وابستہ ہے, پھر اس درخت کا جو پھل لگتا ہے اس پھل کا پکنا یہ ہوا سے وابستہ ہے, اس پھل کے اندر اس کی مٹھاس اور اس کی جو تاثیر اور اس کا جو ذائقہ ہے اس کا تعلق بھی اللہ نے ہوا سے قائم رکھا ہے. تو یہ جو ہوا ہوتی ہے یہ انسان کی زندگی کا ایک جز لا ينفک ہے, ایک ایسا لازم جز ہے کہ یہ اس کے بغیر انسان کی زندگی کا چارہ نہیں ہے. نہ صرف انسان بلکہ روئے زمین کی ہر جاندار شے کے لیے ہوا کا ہونا کیا ہے, ضروری ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جس طرح پرندوں پر کنٹرول عطا فرمایا تھا, پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے, پرندوں کو آپ کے تابع کر دیا تھا, اس طریقے سے آپ نے اللہ نے ہوا کو آپ کا تابع کر دیا. نمبر ایک بات. نمبر دو بات, اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جس طرح انسان جانور چرند اور پرند آپ کے تابع تھے, اسی طریقے سے خداوند قدوس نے روح زمین کے اوپر موجود جتنے جنات ہیں ان کو بھی آپ کے تابع کر دیا. ان میں بعض جن وہ تھے جو انتہائی سرکش قسم کے جن تھے, جن کو قابو کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہوتا تھا, ان کو خدا کی طرف سے حکم آیا کہ تمہارا حاکم, تمہارا سربراہ, تمہارا سرپرست, تمہارا مقتدی سلیمان ہے, تم اس کے تابع. جنات کی بھی بہت ساری اقسام ہیں اور جنات کی اقسام میں سے بعض وہ ہیں جو زمین کے اوپر رہتے ہیں اور ان کی اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ پہاڑوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرا دیتے ہیں. بڑے سے بڑے طوفانی اور درخت جو ہوتے ہیں ان درختوں کو وہ جڑوں سے اکھاڑ کر پھینک دیتے ہیں. اور بعض جنات جو زیادہ سرکش جن ہیں, جو عام کو جن کو جنات بھی کنٹرول نہیں کر سکتے, ان کو خداوند قدوس نے سمندر کی تہوں میں رکھا. وہ سمندر میں غوطے لگاتے ہیں, سمندر میں تیرتے ہیں, سمندر کی تہوں میں رہتے ہیں اور اس جہان کے اندر بھی خداوند قدوس نے ان کو رکھا ہوا. بعض وہ ہیں جو جنگلوں کے اندر, بیابانوں کے اندر, غاروں کے اندر, پہاڑوں کے اندر بسیرا کیے ہوتے ہیں. ان جنات کو بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کیا تھا. اچھا, جب آپ حکومتی تخت پر آتے تھے تو آپ نے ایک تخت بنایا تھا جس طریقے سے ہمارے ہاں ہاؤس آف پارلیمنٹ جس کو کہتے ہیں. جو ہاؤس آف پارلیمنٹ ہوتا ہے, ایک تو ہاؤس آف پارلیمنٹ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے جس کو وزیر اعظم ہاؤس کہتے ہیں. جو ہاؤس آف پارلیمنٹ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا, یہ ہاؤس آف پارلیمنٹ جو تھا, اچھا آپ کی پارلیمنٹ جو تھی, ہمارے یہاں تو پارلیمنٹ میں یہ ہوتا ہے نا کہ یہ فلاں بندہ فلاں علاقے کے رہنے والا ہے, فلاں بندہ فلاں علاقے میں رہنے والا ہے. کیونکہ سلیمان علیہ السلام کی جو حکومت تھی وہ روئے زمین کی تھی, تو آپ کی پارلیمنٹ کا ممبر ایک پرندہ حدت تھا, آپ کی پارلیمنٹ کا ممبر جنات تھے, آپ کی پارلیمنٹ کے ممبر پرندے تھے, آپ کی پارلیمنٹ کے ممبر جو ہے وہ ہر ٹائپ کا جانور تھا, اور آپ کی پارلیمنٹ کے ممبر انسان تھے. اس طریقے سے ایک بڑا قافلہ آپ کے ساتھ ہر وقت رہتا تھا جس کی تعداد کئی ہزار افراد اور نفر پر مشتمل ہوتی تھی. اس میں ہزاروں کی تعداد میں پرندے, ہزاروں کی تعداد میں جانور, ہزاروں کی تعداد میں حشرات الارض, ہزاروں کی تعداد میں جنات, یہ ہر وقت آپ کی اس کابینہ کے اندر موجود ہوتے تھے. پھر آپ کا جو ہاؤس آف پارلیمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے پھر جو جنات جن کو اللہ نے آپ کے تابع کیا تھا, ان میں سے بعض جنات وہ تھے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ ہنر عطا فرمایا ہے کہ وہ بڑے بڑے پہاڑوں کو, بڑے بڑے درختوں کو,
और जमीन के बड़े बड़े तूफानों को रोके हुए होते हैं और बड़े बड़े पहाड़ों को उखाड़ कर जड़ों से उन पहाड़ों को तराश कर इंतहाई खूबसूरत जिस तरीके से ये हमारी दीवार पर संगमरमर लगा हुआ नजर आ रहा है आपको। अब ये संगमरमर दीवार पर आने से पहले इसकी कैफियत और थी, लेकिन जब ये दीवार के ऊपर आया तो इसको क्या किया गया, मशीन से गुजारा गया। मशीन से गुजारने के बाद इसकी क्या की गई, इसको जो है वो तराशा गया। तराशने के बाद फिर इसको पॉलिश की गई। पॉलिश की करने के बाद जब इसके अंदर बिल्कुल हर तरह का, ये आप इसको देख सकते हैं अपने सामने, ये हमारी मस्जिद की दीवारों के ऊपर ये सारा संगमरमर लगा। तो ये अब ये जब वहां पहाड़ के अंदर था इसकी कैफियत और थी, लेकिन जब ये मशीनों से निकल कर साफ होकर तो बिल्कुल जब फिनिशिंग के मराहिल से गुजरने के बाद अब जब दीवार पे लगा तो इसका हुसन देखे देखने के काबिल। अब बंदा जब मस्जिद में दाखिल होता है तो दीवार पर पहले नजर पड़ती है इसकी नक्काशी, देखें आप कितना खूबसूरत अंदाज से इसको सजाया गया है, इसके ऊपर मीनाकारी की गई है, इसके ऊपर क्या क्या नहीं किया गया, क्यों इसको सजा कर। तो बंदा मस्जिद में दाखिल होता है तो मस्जिद की तरफ तवज्जो कम जाती है, दीवारों को बंदा पहले देखता है, बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनाई, कहते हैं इस तरीके से। बाद जिन्नात वो थे जो पत्थरों के कारीगर थे, पत्थरों को तराश कर इंतहाई खूबसूरत करते थे। बाद वो थे जो दरख्तों के कारीगर थे, वो पूरे के पूरे दरख्त को, बड़े से बड़े दरख्त को, लंबे से लंबे दरख्त को जड़ों से उगाड़ते थे और उनको तराश कर खूबसूरत करके पूरा का पूरा दरख्त जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों को बुलाया, जो कारीगर जिन थे उनको बुलाया और उनको एक नक्शा बनाकर दिया कि मुझे कई मीलों के ऊपर लंबा एक तख्त चाहिए। क्या चाहिए उसको आप यूं समझ लें, आज के दौर की जो तरक्की है आपने देखा होगा कि ये जो अभी पिछले 8-10 साल के दौरान अफगानिस्तान और अमेरिका की जंग हुई है ना, अमेरिका ने अपनी फौजें जब अफगानिस्तान के हदूद के अंदर उतारी तो उसने सारी फौजें अफगानिस्तान में नहीं उतारी, उसने फौजें अपनी समुन्द्र के किनारे के ऊपर बहरी बेड़ा बनाया। अच्छा, उस बहरी बेड़े के ऊपर उसने क्या किया कि उसने हजारों की तादाद में जंगी जहाज उतारे, हजारों की तादाद में टैंक उतारे, हजारों की तादाद में मिसाइल उतारे, जितना आज के दौर का जंगी साजो सामान था वो उस बहरी बेड़े के ऊपर उतारा। और वो बहरी बेड़ा इतना बड़ा था, इतना बड़ा था कि उसने वो समुन्द्र के अंदर था और उसके ऊपर से जहाज उड़ते थे और जाकर हमला करते थे, फिर वापस आके उसके ऊपर बैठ जाते थे और वो बेस कैंप आज तक वहां पर मौजूद है और वो अफगानिस्तान की हदूद में नहीं है, वो समुन्द्र के अंदर है। वो कहां पे है? इसी तरीके से हजरत सबसे पहला बहरी बेड़ा जो किसी ने रूए जमीन के ऊपर बनाया वो हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। आपने जिन्नात को कहा कि एक बहुत बड़ा किस्म का बहरी बेड़ा बनाया जाए, एक तख्त बनाया जाए, इस बात के दौर में उसको बहरी बेड़ा कहते हैं, लेकिन आपने उसको कुरान करीम ने उसको तख्त का जो वो तख्त कहा कि तख्त बनाया जाए। जब वो तख्त बनाया गया तो वो तख्त है बाद रवायात के मुताबिक 5-7 से 10 हजार माइल लंबा था। अब मुझे बताएं जो तख्त हजारों मील लंबा हो और इसी तरीके से हजारों मील उसकी चौड़ाई थी, उस तख्त को बड़े बड़े उस दौर के अंदर जो रुए जमीन के ऊपर मौजूद तूफानी आसमानों से बातें करने वाले दरख्त मौजूद होते थे, वो दरख्त जिन्नात ने पूरे पूरे दरख्त काटे, उन दरख्तों को आपस में ज्वाइन किया, फिर उसके अंदर जो है वो उस तख्त को तैयार किया गया। तैयार करने के बाद फिर जो है वो उस तख्त के अंदर जो है वो जिन्नात जो समुद्रों के अंदर गोताजन होते थे उनको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि तुम गवासी, कुरान ने उनको गवास कहा, गवास कहते हैं गोता लगाने वालों को, कि उन गवास जिन्नों को आपने हुक्म दिया कि आप ऐसा करो कि जो है वो समुद्र की तह में चले जाओ और वहां से मोती, हीरे, सीपियां, उन मोतियों को जो समुन्दर की तहों में जो खुदा ने खजाने रखे हैं उनको निकाल के लाओ।
समुंदर की तहों से वो जनाब हीरे जवाहरात निकाल के लाए, उन जवाहरात और हीरों को उस तख्त के ऊपर लगाया गया। उस तख्त को कहते हैं कि उसकी जो हुस्न जमाल, उसकी खूबसूरत, उसकी सजावट, उसकी बनावट और उसका जो नक्शा, अब जरा अल्लाह के नबी ने नक्शा पेश किया तो जरा खुदा की मर्जी से पेश किया, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम कोई भी काम अल्लाह की मर्जी के बगैर तो नहीं करते थे। उस तख्त को इतना खूबसूरत कुदरत का शाहकार बनाया गया, इतना अजीब उस तख्त को तैयार किया गया कि अब मुझे बताएं कि उस तख्त की मजबूती का क्या आलम होगा कि जिस पर हजारों इंसान होते थे, जिन्नात होते थे, जानवर होते थे, परिंदे होते थे, पूरी काबीना उस पर बैठती थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम वो सुलेमान वो तख्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हाउस ऑफ पार्लियामेंट था, वहीं बैठकर पूरी कायनात के फैसले करते थे, पूरी कायनात के ऊपर हुकूमत करते थे, मशरक में क्या हो रहा है उसको देखते थे। अब उस तख्त को जब तैयार हुआ, उस तरफ तख्त के ऊपर जा वो सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए बहुत खूबसूरत किस्म की बैठने की जगह, लेटने की जगह, पानी की जगह, वुजू की जगह, हर चीज जनाब, हर दुनिया रूए जमीन की हर सहूलत उसके ऊपर रखी गई। उसके ऊपर जो खाना पकाने वाले कुक जो वो भी जिन्नात होते थे। अच्छा, यहां तक लिखा कि जिन्नात में ऐसे माहिर जिन्नात थे कि जो बड़े बड़े पहाड़ों को क्या करते थे, उनको तोड़ने के बाद उन पहाड़ों की उन्होंने देगे बनाई होती थी, पहाड़ों के चूल्हे बनाए होते थे और पहाड़ों के देगों के अंदर जाना बड़ी खूबसूरत तराश कर जाना देग बनाई होती थी, उनके अंदर वो खाना बनाते थे और वो जो आपके साथ जो लोग होते थे उनको बाकायदा वो उस जमीन की पूरी पूरी अजनास पूरी पूरी फसलें उठाकर उसके ऊपर रख देते थे, इतना बड़ा वो बैरी बेड़ा होता था। उसके ऊपर जब बैठते थे, बैठने के बाद अल्लाह ताला ने आपको एक और मौजजा अता फरमाया था और वह मौजजा अल्लाह ने आपको यह अता फरमाया था कि हवा को अल्लाह ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया। कुरान करीम फुरकान मजीद उस मंजर को बयान करता है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जो अल्लाह ने हवा को मुसख़्खर किया वो किस तरह मुसख़्खर किया। और कुरान फरमाता है कि सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 81 के अंदर के व सुलेमान अर-रीह आसिफतन तजरी बिअम्रिही, सूरह अंबिया है आयत नंबर 81 है। फिर इसी तरीके से सूरह सात के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है फसख्खरना लहु रीह तजरी बिअम्रिही रुहा हैथु असाब, अल्लाह फरमाता है कि वह सुलेमान रीह आसिफतन तजरी बिअम्रिही, कि अल्लाह ताला ने अल्लाह फरमाते कि हमने सुलेमान के लिए तुंद तेज हवा को फरमा बरदार बना दिया। अब मुझे बताएं कि जब हवा का तूफान आता है तो बस्तियों की बस्तियां उजाड़ के ले जाता है, समुद्रों के समुद्रों को जब वो उठाकर जब वो जमीनों पर फैला देता है, उस तुंदो तेज तूफानी हवा को अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था, वो आपके हुक्म से चलती थी। फरमाया अल्लाह कहता है कि हमने सुलेमान के लिए तुंदो तेज हवा को फरमा बरदार बना दिया, तजरी बे अम्रे ही, वो हवा सुलेमान के हुक्म से चलती थी। तजरी का माना जारी होना, चलना, तो बे अम्रे ही अमर कहते हैं हुक्म को, तजरी बे अम्रे ही, वो बड़ी से बड़ी जो तूफानी हवा होती थी जिसके आज के दौर के अंदर सुनामी कहते हैं या जिसे आज के दौर के अंदर तूफान कहते हैं या जिसे आज के दौर के अंदर जो है वो बड़ी खतरनाक और तबाहकुन हवाएं कहते हैं, फरमाया तुम दो तेज जो हवाएं होती थी वो खुदा ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दी थी, तजरी बे अमरे ही, वो हवाएं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से चलती थी। दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला सूरह सात की आयत नंबर 36 के अंदर फरमाता है, अल्लाह फरमाता है फसख्खरना लहु रीहा, के पास हमने हवा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर कर दिया, क्या कर दिया था, मुसख्खर कर दिया था, तजरी बे अमरे ही, वो उनके हुक्म से चलती थी और क्या होती थी, हैसो असाब, आप हस्ब हुक्म आराम से जिधर चाहे उस हवा को कहते थे वो आपको उधर लेकर जाती थी। अच्छा, ये चीज, ये तो हवा का मुसख्खर होना। इसी तरीके से कुरान करीम फुरकान मजीद की सूरह सबा इसकी आयत नंबर 16, ये तीसरी आयत है अपने तीसरे मकाम पर, आयत नंबर 16 के अंदर फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि
وسليمان الريح ودوها شهر ورواحها شهر. अल्लाह फरमाता है सूरह सबा की आयत नंबर 16 के अंदर कि हमने मसख़र कर दी सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवा, वो उसकी सुबह की मंजर एक माह की और शाम की मंजर एक माह की मुसाफत हुआ करती थी. यानी एक महीना जो बंदा सफर करे लगातार, एक महीना हवाई सफर, जमीनी सफर नहीं, हवाई सफर. आप मुझे बताएं, हम यहां से इंग्लैंड से पाकिस्तान जाए तो 8 घंटे में पहुंचते हैं. कितने 8 घंटे में पहुंचते हैं. तो दिन रात में कितने घंटे होते हैं? 24. और महीने में कितने दिन होते हैं? 30. और 30 को अगर 24 से मल्टीप्लाई करें तो कितना बनता है? ये उनके रियाजीदान ही तो रजू कर सकता है. तो यानी पूरा एक महीने की मुसाफत, यानी एक महीना लगातार जो हवाई सफर होता था वो अगर मुसलसल करें तो उस हवा के अंदर इतनी ताकत होती थी कि वो एक महीने तक आपको फिजा में ले जाती थी. अच्छा, अब ये आयत नंबर 16 सूरह सबा के अंदर. फिर इसी तरीके से सूरतुल अंबिया की आयत नंबर है 81, उसके अंदर भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वा सुलेमान रीहा आसिफतन तजरी बि अम्रिही इलल अर्दि अल्लती बारकना फीहा वकुन्ना बिकुल्ले शैइन आलमीन. अल्लाह फरमाता है कि हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तुंद और तेज हवा को फरमाबरदार बना दिया. वो चलती थी उनके हुक्म के साथ और उस सरजमीन की तरफ जिस तरफ वो चाहते थे, और हमने उस हवा को क्या कर दिया था? बारकना फीहा, हमने उस हवा में बरकतें पैदा कर दी. उस हवा ने क्या कर दी थी? बरकतें पैदा कर दी. अच्छा, अब ये हवा का मुसख़र होना, आज मैं इस पर गुफ्तगू करूंगा. फिर उसके बाद जिन्नात का मुसख़र होना, इस पर गुफ्तगू कल करूंगा, क्योंकि ये मौजू बहुत ही दिलचस्प है और इसके ऊपर इंशाल्लाह फिर मैं आगे करूंगा. हवा को जब अल्लाह ने आपके ताबे कर दिया तो आपने वो जो बहरी बेड़ा तैयार करवाया, जो हाउस ऑफ पार्लियामेंट तैयार करवाया, उसके ऊपर जब आप बैठते, बैठने के बाद फिर क्या करते? आप हवा को हुक्म देते कि मुझे फला इलाके में ले चलो. वो जो बहरी बेड़ा था उसके ऊपर आपकी सारी काबीना मौजूद होती, जिन्नात मौजूद होते, इंसान मौजूद होते, परिंदे मौजूद होते, जानवर मौजूद होते, हर टाइप का जानवर आपकी काबीना का हिस्सा था, हर टाइप का जिन आपकी काबीना का हिस्सा था, इसी तरीके से इंसान मर्द और औरतें आपकी काबीना का हिस्सा थे. ये खुदावंद कुद्दूस का एक वो अतिया था जो रूए जमीन पर, इसका एग्जाम्पल सिर्फ एक ही है और वो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे भाई सुलेमान ने खुदा से मांग कर ली. और कियामत तक के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम, आप देखिए हुजूर पर जिन, मैंने कल आपकी खिदमत में हदीस पेश की थी कि सरकार पर जिन ने हमला किया, क्या किया? जिन ने सरकार पर हमला किया तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिन को काबू कर लिया, उसको पकड़ लिया. आपने फरमाया कि मेरा दिल चाह कि मैं इसको सुतून के साथ बांध दूं, लेकिन मेरे सामने मेरे भाई सुलेमान की हुकूमत आ गई, उसकी गैरत आ गई, तो मैंने उसकी हुकूमत में मदाखलत करना मुनासिब न समझा. तो गोया कि रूए जमीन के ऊपर वो वाहिद ये एग्जाम्पल है जो अल्लाह ने अगर कायनात में किसी को अता किया तो वो हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता किया. हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम उस तख्त के ऊपर बैठते, वो आपको हवा में ले जाते. अब इसमें जो चीज समझने की है, समझने की है कि देखिए जमाने ने बड़ी तरक्की की है इस वक्त. आज का दौर का जमाना जो है सबसे ज्यादा लेटेस्ट है. कल भी मैंने आपके सामने एक मिसाल किसकी पेश की थी, याद है ना आपको? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी की और सैटेलाइट सिस्टम की. यह आज के दौर की तरक्की, सैटेलाइट सिस्टम और सुलेमान अलैहिस्सलाम की क्या अंगूठी और उसका नगीना. एक सैटेलाइट अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को दे दिया और एक सैटेलाइट आज के जमाने की तरक्की ने किया. आज के जमाने की तरक्की यह है कि आज के जमाने में के लोगों ने हवाई जहाज तैयार किया,
आज के जमाने के साइंसदान ने जो है वो सैयारा तैयार किया जिसके जरिए वो मुख्तलिफ हेलीकॉप्टर तैयार हुए। आज का जो जहाज है जिसके ऊपर हम पाकिस्तान सफर करते हैं या इंडिया सफर करते हैं या दुनिया के किसी भी मुल्क में हम सफर करते हैं, जिसको बड़ा जम्मू जेट जहाज कहते हैं, बड़ा जहाज जो होता है जिसमें 400-500 1000-800 बंदा आता है, उस वो जहाज जब चलता है, उसको जब तैयार किया गया, उसका तसव्वुर भी जो आज के साइंसदान ने लिया वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बहरी बेड़े से लिया। उसका जो बेसिक है, जो तसव्वुर है, सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो जो बहरी जो तख्त था उससे लिया गया। आज के साइंसदान ने तरक्की की है, वो जहाज को हवा में ले जाता है, लेकिन उसको जहाज को हवा में ले जाने के लिए 4 इंजनों की जरूरत पड़ती है। एक जहाज में 4 इंजन होते हैं। कितने इंजन होते हैं? 4 इंजन होते हैं, और वो चारों के चारों हिस्से मातकदम के तहत एक्टिव होते हैं। अगर खुदान वास्ता किसी वजह से हवा में एक इंजन फेल हो जाए तो वहां ठीक करने का कोई सिस्टम नहीं, ऑटोमेटिक दूसरा ऑन हो जाए, दूसरा फेल हो जाए तो ऑटोमेटिक तीसरा ऑन हो जाए, तीसरा फेल हो जाए तो ऑटोमेटिक चौथा ऑन हो जाए। इसी तरीके से बयाक वक्त 4 इंजन फेल नहीं होते, और जो जिस जहाज के चारों इंजन बयाक वक्त फेल हो जाए, आप खबरों में सुनते हैं कि फला जहाज क्रैश हो गया, उसमें इतने 100 सवारियां सवार थी, वो सारी की सारी उसके अंदर जो वो क्रैश हो गए। क्यों? अब उस जहाज के इंजन ने काम करना छोड़ दिया। एक तो आज का जो आज के साइंसदान का तरक्की याफ्ता जहाज इंजन का मोहताज, आज के साइंसदान का तरक्की याफ्ता जहाज दुनिया का लेटेस्ट तरीन पेट्रोल जो उसके अंदर फ्यूल पड़ता है उसका मोहताज। फ्यूल के बगैर वो जहाज नहीं चलेगा। एक तो उसको फ्यूल को फुल करेंगे, और हिस्से मात कदम के तहत कुछ फ्यूल वो साथ रखते हैं कि कहीं रास्ते में कुछ कमी हो जाए तो हम उसको भर दें। फ्यूल के साथ जहाज चलता है, इंजन के साथ जहाज चलता है, लेकिन एक जहाज अल्लाह के नबी सुलेमान ने बनाया था जिसके ऊपर, अच्छा आज के जहाज के ऊपर क्या कि उसको चारों तरफ से बंद कर देते हैं कि एक जर्रा पर भी हवा उसके अंदर दाखिल ना हो। अगर हवा दाखिल होगी तो क्या होगा? वो क्रश हो जाएगा, लोग उड़ जाएंगे, क्योंकि हवा का इतना जोर होता है। तो फिर वही जब जहाज फिजाओं के अंदर जाता है, इंजन की पावर से आगे बढ़ता है, तो फिर उसको हवा उड़ा के ले जाती है, फिर वो जिस मुल्क में जाना चाहे उसको ले जाते हैं, वो कंट्रोल में होता है पायलट के। लेकिन एक जहाज अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान ने तैयार किया था। उस जहाज के अंदर और आज के साइंसदान के जहाज में क्या फर्क था? आज की तरक्की याफ्ता जहाज 4 इंजनों से चलता है, सुलेमान अलैहिस्सलाम का जहाज बगैर इंजन के था। आज का तरक्की याफ्ता जहाज जो है वो पेट्रोल से चलता है, फ्यूल से चलता है, सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो जहाज था वो बगैर फ्यूल के चलता था। अब आप अंदाजा लगाएं, आप देखिए अल्लाह के नबी की शान देखिए, कुदरत देखिए। सिर्फ इंसान ये कायनात की इस अल्लाह के अंबिया इकराम की हिस्ट्री को पढ़ ले तो मैं कहता हूं कि रूए जमीन पर कोई भी इंसान काफर ना रहे, लेकिन ये सिर्फ अल्लाह ने इंसान को अकल दिया है वो इसको समझे। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो जो जहाज था जो कई माइल के ऊपर फैला हुआ था, उसके ऊपर जब आप बैठते थे तो अब अल्लाह क्या फरमाता है कि हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवा को क्या कर दिया? मसखर कर दिया। तो वो हवा क्या करती थी? तजरी बे अमरे ही। सुलेमान अलैहिस्सलाम उस जहाज पर बैठते तो अंगूठी में देखते कि किस इलाके में क्या प्रॉब्लम है, तो आपका जो सैटेलाइट सिस्टम आपके हाथ में होता वो बता देता कि मशरक के अंदर, ईस्ट के अंदर, फला इलाके के अंदर ये प्रॉब्लम है, वहां पर ये मसला हल करना है, वहां के लोगों को, वहां पर रहने वाली मखलूक को ये परेशानी है, आपका वहां जाना जरूरी है। आप अपनी काबीना को कहते कि सारे तख्त पर बैठो। जब तख्त पर बैठते तो आप हवा को हुक्म देते कि हवा हमें जरा फला इलाके के अंदर ले चले। अब वो हवा आती, उस तख्त को ऊपर उठा के ले जाती, वो फिजाओं में जाता और वो उसके उस वो हवा उनको उड़ा के ले जाती। अब इस हवा के बारे में अल्लाह क्या फरमाता है कि अल्लती बारकना फीहा, कि हमने इस हवा में बरकतें पैदा, उसके ऊपर छत नहीं होता था, बरकत क्या थी कि वो हवा आपको फिजा ऊपर ले जा रही है, इतनी तेज और तुंद हवा जो पूरे हजारों लोगों को, हजारों जानवरों को, जिन्नात को उठाकर ले जा रही है,
लेकिन वो उस हवा से उसके ऊपर बैठने वाला कोई इंसान मुतासिर नहीं है, कोई उसके साथ टकरा नहीं रहा है। वो हवा उसके पांव के नीचे, उसके नीचे तख्त के नीचे दाखिल होती थी, उसको उठाकर ले जाती थी और वो हवा में जाते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ऊपर बैठे हुए हैं, इबादत भी कर रहे हैं, रियाजत भी कर रहे हैं, और आपका जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर था हुदद, उसको पहले भेज देते थे कि जा देख किस जगह हमने उतरना है। वो फिर जगह का इंतखाब करके जाता था, फिर वापस आता था, फिर उनको बताता था कि हमने फलां जगह पे उतरना है, फिर जाकर वो वहां पर उतरते थे। इस तरह मशरक में भी उस तख्त पर जाते थे, मगरब में भी उस तख्त पर जाते थे, शमाल में भी उस तख्त पर जाते थे, जनूब में भी उस तख्त पर जाते थे, यानी ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ के अंदर कहीं भी रुए जमीन पर कोई मसला हो आप फौरन हवा में जाते थे वहां। यहां तक मुफस्सरीन ने लिखा है, बल्कि कुरान करीम फुरकान मजीद इस मंजर को पेश करता है कि एक सूरह सबा की आयत नंबर 16 के अंदर कि वो एक महीने की मुसाफत तय करते थे, यानी सुबह सफर न करते थे, मशरक चले जाते थे, वो मशरक का मसला हल करके वापस जाओ वो शाम को वापस आ जाते थे। एक अब मुझे बताएं कि मशरक से मगरब तक का सफर कहना तो आसान है ना। अच्छा अब ये सोचना, कोई बंदा ये कह सकता है ये कैसे मुमकिन हो सकता है, तो अगर बंदा ये सोचे कि ये मुमकिन नहीं है तो बंदा ईमान से खारिज हो जाता है, क्योंकि खुदा की कुदरत के सामने कोई चीज नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला ने जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा उनके तमाम कुछ करने के बाद फिर आखिर में जब अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब को कायनात के अंदर भेजा, सैयदुल अंबिया बनाकर भेजा, वजह तखलीक कायनात बनाकर भेजा, तो फिर अल्लाह ताला ने चूंकि आपकी बर्तरी को तमाम अंबिया पर साबित करना था, तो फिर खुदाबंदे कुद्दूस ने नबी पाक के लिए मेराज का इंतजाम, सफरे मेराज का इंतजाम, और वो सफरे मेराज अल्लाहु अकबर, वो सफर जमीनी सफर भी है, वो फिजाई सफर भी है, वो पहले आसमान का सफर भी है, दूसरे का भी है, तीसरे का भी है, चौथे का भी है, पांचवें का भी है, छठे का भी है, सातवें का भी है, सिदरा का भी है, लामकान का भी है, कुर्बे खास का भी है, और इस पूरे सफर के अंदर कोई जहाज इस्तेमाल नहीं हो रहा, कोई बेरी बेड़ा इस्तेमाल नहीं हो रहा, खुदावंद कुद्दूस उसका इंतजाम कर रहा है और आपकी शाया निशान कर रहा था कि बरतरी ये मुस्तफा और अफजलियत मुस्तफा का हक हो जाए। तो आज हमने क्या सीखा कि अल्लाह ताला ने हवा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मुसख़्खर किया था और उस तख्त के ऊपर बैठकर आप पूरी रूए जमीन का सफर करते थे, और वो तख्त ना इंजनों का मोहताज था, ना फ्यूल का मोहताज था, ना पेट्रोल का मोहताज था, ना उसके ना उसको चलाने के लिए कोई पायलट था। वो अल्लाह के हुक्म से और सुलेमान अलैहिस्सलाम की मर्जी के मुताबिक चलता था। तो ये आज का कल के दर्स के अंदर मैं आपकी खिदमत में ये पेश करूंगा, ये था हवा का मुसख़्खर होना और पूरी कायनात का मुसख़्खर होना, और सुलेमान अलैहिस्सलाम का अपनी पूरी राया के ऊपर जो रूए जमीन के ऊपर जो आपको बादशाह अता फरमाई उसके लिए आपका आपकी नजरों के सामने हर चीज का सामने मौजूद होना, कोई भी चीज आपसे एक लम्हे के लिए गायब हो जाती है आपको फौरन पता चल जाता, पूछते वो किधर गई है, क्या हुआ, फलाना परिंदा किधर है, वो नजर क्यों नहीं आ रहा है, इस तरीके से हर चीज के अहवाल आप पूछते। परिंदों को कोई परेशानी दाहक होती तो वो आपके पास आते, जानवरों को परेशानी दाहक होती आपके पास आते, जिन्नात को परेशानी दाहक होती आपके पास आते, जमीन के जर्रों को परेशानी दाहक होती आपके पास आते, तो आप उनके मसाइल को हल करते थे। ये कायनात के ऊपर अदब इंसाफ की वो मिसाल है जो रूए जमीन पर ना इससे पहले आई है ना क़यामत तक आ सके। जमाना चाहे जितनी तरक्की कर ले, जितना उरूज पे चला जाए, दुनिया में बड़ी से बड़ी सहूलतें पैदा कर दी जाएं, लेकिन कुरान करीम का ये जो तसव्वुर है, इस तसव्वुर तक पहुंचना ये खुदाबंद कुद्दूस ने ये खासियत सिर्फ अपने प्यारे महबूब हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता फरमाई। कल के दर्स में मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे अल्लाह ने जिन्नात को किया था, क्या किया था, उन जिन्नात के जरिए आपने जमीन पर क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए, आपके निजाम हुकूमत कोई भी हाकिम गुजरा तो उसका जो दौरे हुकूमत है तो ये कहते थे कि उसके दौरे हुकूमत के कारनामे, जैसे हम खुलफाए राशिदीन की जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो खुलफाए राशिदीन की हिस्ट्री के अंदर एक बाब यह है कि हजरत सैयदना सिद्दीक के अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत के तारीखी कारनामे, सैयदना फारूक आजम के दौरे खिलाफत के कारनामे, सैयदना उस्मान गनी के दौरे खिलाफत के कारनामे,
سیدنا علی اور مرتضیٰ کے دور خلافت کے کارنامے اسی طریقے سے ہم آپ کی خدمت میں کل پیش کریں گے کہ جنات کو جو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کے لیے مسخر کیا گیا تھا، سلیمان علیہ السلام کا جو دور حکومت تھا، جو روئے زمین پر پھیلا ہوا تھا، اس زمین پر آپ نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے، کون کون سے ادارے آپ نے بنائے، کون کون سی جگہیں آپ نے بنائی، کون کون سے شہر آپ نے تعمیر کرائے، کون کون سے آپ کے جو کارنامے تھے جو قیامت تک کے لیے انسانیت کے لیے مشعل راہ ہیں، اس پر انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے. اللہ تعالی ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس پورے موضوع کے اندر سوائے علم کے، محبت کے، روحانیت کے اور ایمان کی پختگی کے اور کچھ نہیں ہے.